हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल निधि क्रिएटिव रेसिपीज़ में आपका स्वागत है। तो आज मैं खांसी के लिए आपके लिए एक रेमेडी लेकर आई हूँ जो है शीतोपलादी चूर्ण। ये एक आयुर्वेदिक चूर्ण है और ये है शहद। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, ये हर कंपनी में अवेलेबल है। और ये सूखी खांसी, कोई भी आपको पुरानी खांसी परेशान कर रही है उसके लिए ये बेस्ट रेमेडी है। और तो इसके लिए ये बच्चों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए बनाएंगे कैसे इसको। हम लेंगे एक छोटा चम्मच शीतोपलादी चूर्ण और उसमें 2 से 3 चम्मच के करीब जाएगा हमारा ये शहद। और फ्रेंड्स, ये मिश्री, वंशलोचन, पीपली, छोटी इलायची और दालचीनी से बनाया जाता है और ये प्योर शुद्ध आयुर्वेदिक चीज़ों से ही बना हुआ है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो या कोई भी ये मौसम चेंज होने से जो हमें खांसी हो जाती है, सूखी खांसी हो जाती है या कफ वाली खांसी होती है, उसके लिए ये रामबाण इलाज है। आप इसे ज़रूर यूज करके देखें। मैंने इसको अपने ऊपर खुद यूज़ किया है। तो आप इस तरह से चूर्ण को शहद के साथ एक इस तरह से पेस्ट बना लें और इसकी एक छोटी चम्मच नित्य 2 टाइम तो आप लेनी ही हैं। और इसको लेने के बाद आप तुरंत पानी ना पिएं तो इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। तो आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करें मेरी वीडियो को। थैंक्स फॉर वॉचिंग।